देखो दोस्तों, यामा MT 150 नई गाड़ी है, बिल्कुल अभी शोरूम से आई है। मुश्किल से होगा 10-15 दिन। और इसमें फॉल्ट क्या है, छोटा सा फॉल्ट। आधे घंटे से परेशान है हम। गाड़ी में आवाज आ रही है, आगे से क्या आवाज आ रही है देखो, बड़ी मुश्किल से नजर आया। इधर देखा, ये देखो, ब्रेक मार के करिए आगे पीछे। ये देखो, ध्यान से देखा, पास से देखा, देखो, ये देखो। कम से कम आधा घंटे से हम लोग परेशान है, आवाज ढूंढते ढूंढते नई गाड़ी में आवाज कहाँ से आ रही है। कभी एसेसरी चेक कर रहे हैं, एक्स्ट्रा एसेसरी आवाज कर रही है क्या। और देखो, इतना सा फॉल्ट है। और अगर ऐसी चलती रहती तो हो सकता है इसके बोल्ट भी टूट जाते ना। और नई नई गाड़ियों में ऐसे ऐसे फॉल्ट आते हैं जो सोचे भी नहीं होते कभी।